फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने ट्यूटोरियल के जरिए आपको बताना चाहूँगा कि कैसे आप ये जैसे देखिए आपने देखा होगा ये आप जाली कैसे बना सकते हैं। ये आपने लोगो देखे होंगे, कंपनी के एक्सटीरियर में देखे होंगे आपने, ये जाली बनती है। देखिए ये देखिए आपने जाली के डिज़ाइन देखे होंगे, जालियाँ बना देते हैं MDF जाली जो होती है, CNC जाली। ये देखिए ये हो रहा, ये देखिए ये डिज़ाइन देखिए कैसे बनते हैं। प्लस आपने कंपनी के लोगोज वगैरह देखे होंगे, कंपनी में लोगो बनते हैं, जैसे कंपनी अपने लोगो होते हैं कंपनीज के। देखिए जैसे सियांस हो गया, ये CR हो गया, ओप्पो हो गया। ऐसे ही आपने रेलिंग के डिज़ाइन देखे होंगे, रेलिंग में हम रेलिंग के डिज़ाइंस होते हैं। देखिए ये सब कैसे बनते हैं 3D के अंदर। तो आज मैं आपको अपने ट्यूटोरियल के जरिए आपको सब बताना चाहूँगा आप इनको सब कैसे आसानी से और बहुत ईजिली तरीके से बना सकते हैं। चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। आप देखिए जैसे मैंने ये जाली मैंने निकाल रखी है, तो इसको देखो ये एक इमेज है। अब मैं इस इमेज को आपको 3D में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा, तो देखिएगा कैसे कन्वर्ट होगा। बहुत इंटरेस्टिंग है टॉपिक है ये, प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। ये देखिए इसको आप अपने फोटोशॉप में ओपन कर लीजिए। यहाँ पर ये फोटोशॉप में ओपन करिएगा, यहाँ पर बैकग्राउंड होता है, फिर डबल क्लिक के बैकग्राउंड को ओपन करिए। लेयर यहाँ से ओपन हो जाती है। इसे करने के बाद देखिए जो वाइट बैकग्राउंड है, यहाँ पर ये वाइट बैकग्राउंड को जाके ये मैं यहाँ पे सिलेक्ट किया, सिलेक्ट सिमिलर करके ये सिलेक्ट सिमिलर करो तो सारा सिमिलर होता है। यहाँ से मैंने ये डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद आपके पास ये डिज़ाइन बना रह गया होगा, तो कंट्रोल से आप इसको ऐसे लेयर में जाके सिलेक्शन करिए, तो ये पूरा सिलेक्शन हो जाता है। तो इसमें जाने का आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर एक होता है, यहाँ पर ये देखिएगा, ये इधर नीचे आइएगा, यहाँ पर होता है ये पाथ पे जाइएगा। यहाँ पे ये पाथ है, ये यहाँ पे पाथ पे जाने के बाद यहाँ पर होगा ये मेक वर्क पाथ फॉर सिलेक्शन। तो देखिए ये आपका पाथ बन के आ गया। देखिए मैं आपको भी लेयर ऑन है बंद करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये आपका पूरा पाथ बन के आ गया है वेरी इजीली। तो आपको क्या करना है नेक्स्ट, आप अपने इस लेयर को ऑन करिए। देखिए आपका यहाँ पे पाथ बन के आ गया। आप इस फाइल को इलस्ट्रेटर में कन्वर्ट कर देंगे ये बनाने के बाद। देखिए ये सिलेक्शन बन के आ गया था। देखिए आपने क्या करना है, यहाँ पर जाइए अपना, देखिए जैसे पाथ बन गया था, ये देखिए आप यहाँ पर जाइए अपना, यहाँ पर एक्सपोर्ट होता है, इसमें जाके एक्सपोर्ट में जाके पार्ट टू इलस्ट्रेटर की फाइल हमारे मैक्स को सपोर्ट करती है। तो आप मैक्स कोर की फाइल एक्सपोर्ट करती है, DWG, AutoCAD, स्केचअप की फाइल मैंने अपने और ट्यूटोरियल्स में भी आपको इस बारे में बताया भी था। तो आप मेरे ट्यूटोरियल्स को देखा करिए, उसमें सब कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। देखिए चलिए मैंने इलस्ट्रेटर की ये फाइल सेव कर दी। ये देखिए ये AV के नाम से यहाँ पे सेव हो गई होगी। देखिए ये आ गई। तो इसे मैं कैसे मैक्स में ओपन करूँगा। मैक्स में जाइएगा अपने यहाँ पे जाके, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आप ओपन करते हैं जैसे कोई भी मैक्स की फाइल, तो यहाँ पे जाके कर दीजिएगा ऑल फाइल्स करेंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप पर जाइए, डेस्कटॉप पे जाने के वो AV के नाम से देखिए ये फाइल बनी हुई। तो देखिए ओपन करा, यहाँ पर ओपन करने के बाद ये मर्ज कम ऑब्जेक्ट कंटेंट विद करंट सीन ओके कर दीजिए। सिंगल ऑब्जेक्ट यस ओके कर दीजिए। देखिए आपने जो बनाई थी वो सीधी जाली देखिए आपकी यहाँ पर आ गई है। इसे करने का कुछ नहीं करना, आपने यहाँ पर जाना है, सीधा एडिटेबल स्प्लाइन में आती है, यहाँ पर जाइए। अगर ये नहीं होते अलग अलग होते आप इसको अटैच कर देते हैं इसमें, यहाँ पर जाके अटैच, ये देखिए अटैच भी कर सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पर जाता हूँ, ये अगर ये अटैच है दिख ही नहीं है यहाँ पे, वरना अटैच करना पड़ जाता। यहाँ पर मैं ये सीधा देखिए मैं यहाँ पे जाके एक्सट्रूड कर देता हूँ। जैसे मैंने एक्सट्रूड की वैल्यू दे दी 0.2 इंचेस। ये देखिए थिकनेस ज़्यादा आ गई है। थिकनेस अपने हिसाब से आप स्केल भी कर सकते हैं। तो देखिए जो जाली हमने इमेज में देखी थी, देखिए वाओ ये तो बिल्कुल 3D में बन के आ गई है। देखिए मैं इमेज से कंपेयर करा देता हूँ आपको एक बार दोबारा से। ये देखिए ये इसकी इमेज थी और रियल में देखिए ये बिल्कुल इसकी 3D बन गई। तो इसे 3D बनने के आप कोई भी मटेरियल में जाके आप चाहते हैं अपना कोई भी कलर देना आप दे सकते हैं। देखिए 3D जाली इमेज को हमने 3D में कन्वर्ट करके दिखाया मैंने आपको। ऐसे चलो स्टूडेंट्स मैं आपको लोगो कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। जैसे मेरे पास एक कंपनी का लोगो मैंने यहाँ पे निकाला था, ये जैसे मकैन एक बहुत बड़ी कंपनी है। देखिए मैं इस लोगो को कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था कंपनी अपने लोगोज मानती है, तो जब आप बना रहे होते हैं तो आपसे लोगो वगैरह नहीं बनते कंपनी के, तो आप या तो लोगो लिख देते हैं, स्टिकर चिपका देते हैं। तो देखिए आप इसे 3D में कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी इमेज को अपने से। जैसे मैं अगेन इसको फोटोशॉप में लेकर जाता हूँ, सेम वही प्रोसीजर है ऑलमोस्ट, आपको कुछ नहीं करना। यहाँ से आपने ये बैकग्राउंड ऑन करा, यहाँ से वाइट बैकग्राउंड को मैंने सिलेक्ट करा। सिलेक्ट करने के बाद मैंने ये डिलीट का बटन प्रेस कर दिया। आप डिलीट भी कर सकते हैं, अगर आप डिलीट नहीं करना चाहते आप यहाँ से Ctrl+Shift+I कर सकते हैं, ये इन्वर्ट सिलेक्शन भी हो जाता है। ठीक है, तो ये करने के बाद दिया
ये देखिए, ये मैंने वाइट कलर को सिलेक्ट करा, सिलेक्ट सिमिलर, डिलीट। यहाँ से मैंने वाइट कलर को डिलीट कर दिया। यहाँ पे मैं कंट्रोल पैनल से गया, देखिए मेरा सिलेक्शन बन के आ गया है। अगेन मैं अपने पाथ पर जाऊँगा, यहाँ पर नीचे मेक पाथ होता है, यहाँ पर यह जा गया। यहाँ से देखिए मैं लेयर को बंद कर देता हूँ। देखिए मेरा इसका सिलेक्शन वेरी इजीली आ गया लोगों का, वेरी 2 मिनट में बस। अगेन देखिए मैं अपने इस पाथ को आपको लेयर को ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, करने का आपको कुछ नहीं करना, अपने इस पाथ पे जाइए। ये जाने के बाद आपको यहाँ पर अगेन फाइल्स में जाना है, एक्सपोर्ट के अंदर। एक्सपोर्ट पे जाने के बाद अगेन पार्ट 2 इलस्ट्रेटर वर्क पाथ, फाइल को यहाँ पर सेव कर दीजिए, लोगो सेव। ये देखिए मैंने बना दिया है इलस्ट्रेटर में। ये देखिए ये बनकर आ गया है डेस्कटॉप पे लोगो। तो अगेन मैं चलो इसको भी लेकर जाता हूँ। ये मैं इसको आपको दिखा देता हूँ। मैंने रीसेट कर दिया है, दोबारा से आपको एक बार दिखा रहा हूँ। ये देखिए कैसे आप लोगों को लेके जाएंगे। आप ऐसे ओपन करिएगा फाइल, आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे जाके देखिए इलस्ट्रेटर में आपको दिखा सकता हूँ, चाहे आप ऐसे भी करके लेके आ सकते थे। यहाँ पे इलस्ट्रेटर का होता है, ये देखिए ये रहा। आप ऐसे इंपोर्ट भी करके लेके आ सकते थे फाइल को, देखिए इंपोर्ट भी कर सकते हैं इसमें। देखिए सिंगल ऑब्जेक्ट, ये देखिए मेरा मकैन का लोगो आ गया है। चलो एक बार अगर देखते हैं, अगर ये अटैच है तो हाँ ये अटैच दिखा रहा है, अगर नहीं हो तो मैं इसे अटैच कर लूँगा। तो देखिए मैं यहाँ जाके ये एक्सट्रूड कर दिया है। ये देखिए मकैन यहाँ पर मैं गया। ये देखिए जितना भी आपको इसे थिकनेस वगैरह देनी हो, देखिए सी बहुत बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है। देखिए सी मैं कम कर देता हूँ, मकैन मैं आपको दिखा देता हूँ ब्लैक कलर में। एक बार थोड़ा सा रेंडर करके भी देखते हैं, बड़ा अच्छा सा लगेगा। लेट्स सी, थोड़ा सा रेंडर करते हैं इसे। मकैन मैं थोड़ा बैकग्राउंड वाइट कर देता हूँ। ये देखिए बिल्कुल 3D लोगो बन गया। और ये आप अपनी इमेज से कंपेयर करके देख लीजिए। यहाँ पे मैंने इमेज दिखाई थी मकैन की, ये रही मकैन की रियल इमेज। ये हमने इसका 3D बना लिया है। ये देखिए सी, चलो रेंडर करते हैं एक बार। सी मकैन, ये देखिए 3D इमेज मकैन, ये देखिए बिल्कुल 3D। तो आप ऐसा 3D यूज़ कर सकते हैं। क्या बताया आपने कभी देखा होगा, इसके पीछे हम लाइट्स भी लगाते हैं। तो आप सीधा इसे टेस्ट करके, जैसे आपने देखा होगा LED का इफेक्ट होता है, तो मकैन को ऐसे कॉपी करके इसे LED का इफेक्ट का मटेरियल में जाके वीरे लाइट मटेरियल भी डाल के देखा होगा, आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए हुआ बिल्कुल रियलिस्टिक। आपको ये देखिए कितना अच्छा बन गया लोगो। रेलिंग वगैरह भी बनती है इसमें, मैंने आपको दिखाया था कि रेलिंग के भी डिज़ाइंस होते हैं। रेलिंग मैंने दिखाया था। ये देखिए ऐसे अब इसे रेलिंग वगैरह भी बना सकते हैं। देखिए ये रेलिंग देखी होंगी आपने जो लगी होती हैं, आपने शेयर्स पे देखा होगा आपको। स्टूडेंट ऐसे मैं अपने ट्यूटोरियल हर ट्यूसडे को बनाता हूँ। आप मेरे ट्यूटोरियल्स को देखा करिए। मेरा यूट्यूब पे चैनल डिफेंड कैड के नाम से, इंस्टा पर भी हूँ मैं। इंस्टा पे मैं अपने स्टूडेंट्स वगैरह का काम अपलोड वगैरह करता हूँ, डिफेंड के नाम पे, मुझे वहाँ भी सर्च करिएगा। ये मेरे को तो बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए यहाँ पर जाली बन गई है 1 मिनट में आराम से। इतनी इमेज से देखिए अपना लोगो बना के मैंने आपको दिखा दिया है। होप आपको मेरा ये वाला ट्यूटोरियल पसंद आएगा। जिसको भी अगर मेरे ट्यूटोरियल पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और बेल बटन प्रेस करिए नोटिफिकेशन के लिए। आपको बीच में नोटिफिकेशन मिले।